अ ग्रेट हेलो टू ऑल द फ्रेंड्स। आज की जो वीडियो है, इस वीडियो में हम जो डिस्कस करने जा रहे हैं टॉपिक, वो है बटुक भैरव पूजन। तो आज की वीडियो में मैं आप सबको बताऊंगा कि अगर आप लोग बटुक भैरव को चाहते हैं उनका पूजन करना, तो किस प्रकार हमें उनका पूजन करना चाहिए, क्या उनका मंत्र होना चाहिए और क्या उनकी पूजा के हमें बेनिफिट्स मिल सकते हैं करने के बाद। तो जो सबसे पहले जो मैं चीज़ बताऊंगा कि बटुक भैरव का अवतरण कैसे हुआ था, क्यों हुआ था, किस कार्य के लिए हुआ था। आदिकाल की बात है कि दैत्य परेशान करते रहते थे आए दिन हमारे देवों को। तो इस बात को लेके सारे देव लोगों ने ग्रुप बना के उन्होंने शिव जी के यहाँ एंटर किया और उन्हें अपनी जो थी प्रॉब्लम उसको बताया। और शिव जी ने समाधान के लिए उन सबको कहा कि इसका समाधान जल्दी होगा, शीघ्र होगा। मगर काली माता से ये चीज़ बर्दाश्त नहीं हुई और उनका एकदम से जो रूप था वो भीषण हो गया और वो तुरंत एंटर कर गई सब दैत्य को मारने के लिए। और डे बाय डे सारे दैत्य खत्म होने लगे और काली माता का जो भीषण रूप था वो और भीषण होता जा रहा था। वो मतलब सारे दैत्यों का नाश करने के बाद भी काली माता का भीषण रूप शांत नहीं हो रहा था। वे अपने असली रूप पार्वती माता के रूप में नहीं आ पा रही थी। तो बहुत ही समस्या वाली बात थी कि अब हो तो क्या हो। तो शिव जी ने एक बार, आपने सुना होगा, उनके रूप को शांत करने के लिए वह लेट गए थे और काली माता का जैसे ही पाँव शिव जी की छाती पे पड़ा तो काली माता की जीभ बाहर आई और वह एकदम से शांत हो गई। दूसरी बार शिव जी को सूझ नहीं रहा अब क्या किया जाए, तो सब ने कहा प्रभु अपनी लीला दिखाएं, जो आपका बटुक भैरव रूप आपने लेना था भलाई के लिए संसार की, वे अब लें। तो शिव जी ने तुरंत ही बाल स्वरूप ले लिया, उसमें वो उत्पन्न हो गई माता के समक्ष। और आप जानते हैं कि माताओं का प्रेम अपने बच्चों की तरफ कितना होता है, कितना असीम होता है, कितना गहरा होता है। जैसे ही काली माता ने शिव जी को बटुक रूप में देखा, उनका मन पसीज गया, वे वहीं पे शांत हो गई। और जो बटुक रूप था वो था बटुक भैरव रूप, जो शिव जी का प्रसिद्ध हुआ हमारे त्रेता युग में, हमारे द्वापर युग में, हमारे कलयुग में। जो प्रत्यक्ष देवता हैं कलयुग के, वो हैं काल भैरव, बटुक भैरव, हनुमान जी, काली माता, नरसिंह भगवान। ये जितने देवता हैं ये शीघ्र फल देते हैं और ये हमेशा ही इनकी पूजाएं, शत्रु अगर परेशान कर रहे हो, मुकदमे में विजय चाहिए हो, अगर आप बेकसूर हैं, किसी को आपने कर्जा दिया हो वो वापस ना दे रहा हो, या कर्जा ले लिया उसका अगर आपने चुकाना हो, और इसके अलावा अगर आपकी बॉडी में काफ़ी प्रॉब्लम्स आ चुकी हैं, चाहे वो फिजिकल है या फाइनेंशियल है या मेंटली है, तो इन सब चीज़ों को हमें जब भी राहत लेनी होती है तो बटुक भैरव पूजन बहुत ही बेहतर मार्ग है इन सब चीज़ों को साधने के लिए। तो मैंने देखी बेनिफिट्स भी बता दिए, अवतरण की जो कथा थी वो भी आप सबको बता दी। और एक चीज़ और बताना चाहता हूँ कि भले ही शिव जी का ये रूप था बटुक भैरव और वो उनके हस्बैंड है, मगर बटुक भैरव का अगर आप चालीसा पढ़ें या कुछ भी इनके रिगार्डिंग पढ़ें तो बटुक भैरव काली माता के पुत्र माने गए हैं इस लीला के अनुसार, जो ये लीला भोलेनाथ ने रची थी। अब बात की जाए कि बटुक भैरव के पूजन का क्या समय है, कौन सा अप्रोप्रिएट समय होगा जिस समय हमने पूजा हिट करनी है अपनी। तो जो टाइम है बटुक भैरव पूजन का वो है 8 से 11। कई जगह 8 से 11 बताया गया और कई जगह बताया गया है 9 से 12। तो मेरा बेस्ट ये होता है कि कहीं 8 से 11 और कहीं 9 से 12, तो सबसे बेस्ट होगा हम 9 से 11 इस पूजा को परफॉर्म करें। जो कि मंत्र है जो परफॉर्म करना है आपको, वो मैं आपको मंत्र दे देता हूँ। ये मंत्र बहुत ही सरल है और बहुत ही तीक्ष्ण है अपने प्रभाव को लेके। ओम बम बटुक भैरवाय नमः, ओम बम बटुक भैरवाय नमः। अगर आपको थोड़ा समझ ना आया हो तो आप इसको रिवाइंड करके सुन लें आराम से। ओम बम बटुक भैरवाय नमः। जो ये मंत्र है ये इसका फल बहुत ही बढ़िया है
बहुत ही बेहतर रिजल्ट है इसका। और आप देखेंगे कि आप अगर 9 से 11 पूजा करेंगे और रोज़ाना 1 माला, 3 माला, 5 माला, 7 माला, 9 माला या 11 माला, इस अनुसार आप इस श्रेणी में अगर मंत्र का जाप करेंगे माला, तो आपको बहुत अच्छे रिजल्ट आएंगे। और जो भी आपकी मनोकामना है या जो भी नेगेटिविटी लाइफ में आई हुई है वह बहुत जल्द दूर हो जाएगी। और अगर इसके अलावा आप करना चाहते हैं बटुक भैरव चालीसा, तो वो भी आप परफॉर्म कर सकते हैं। उसका विधान सिंपल है जी, रोज़ आप इसी श्रेणी में कर लें 1, 3, 5, 7, 9, 11। और अगर आपको कोई मनोरथ अपना साधना है 1 से 1.5 महीने के बीच में, तो आप कर सकते हैं चालीसे को निरंतर 40 दिन 40 बार रोज, हर दिन 40 बार निरंतर 40 दिनों के लिए, रोज़ 2 घंटा लगेगा। समय 9 से 11 बेस्ट सूटेबल होगा। और पूजा के अंत में चाहे आप मंत्र जाप करें, चाहे आप चालीसा करें, बटुक भैरव को टॉफ़ी, चॉकलेट, शरबत, कोल्ड ड्रिंक, पिज़्ज़ा